हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, हैव ए नाइस डे, गुड डे। आज बहुत अच्छा दिन है, गुरुवार, और आज लक्ष्मी जी की दिन है। और आज हमारे जो उड़िया में मकसिर पूर्णी बोलते हैं, आज इसका एंडिंग डेट है। और इस साल ये जो हमारा उड़ीसा का लक्ष्मी पूजा रहता है, आज का अंतिम दिवस है। और आज मैं आप सभी को एक प्रोडक्ट के बारे में बताना चाहता हूँ, जो कि है कफ सिरप के बारे में। जैसे कि मुझे तो थोड़ा कफ है, तो इसलिए मैं इसी प्रोडक्ट के बारे में बता रहा हूँ, और उसका असर ठीक रह रहा है, यूज कर रहा हूँ उसका। जैसे कि आप सभी को मैं दिखा रहा हूँ, ये प्रोडक्ट है, देखिए, केवा कफ सिरप। और ये केवा कंपनी ने खुद मैन्युफैक्चरिंग भी की है, और उसका मार्केटिंग भी खुद ही कर रहा है। और बहुत अच्छा उसका बेनिफिट्स है, यानी कि जो क्रोनिक कफ रहता है उसको भी ठीक कर रहा है। एंटीवायरल, एंटी इन्फ्लामेटरी, और गला का खराब भी कुछ हो रहा है तो आप इस कफ सिरप को यूज कर सकते हैं। ये जो कफ सिरप है उसका प्राइस है 120, यानी 120 रुपया है। और ये 200 ml पर मौजूद है। और ये स्पेशल, इसमें जो गुडनेस है, तुलसी मुलेठी हनी के साथ ये मौजूद है। और उसका जो टोटल कंपोजिशन है पर 10 ml कंटेंट्स तुलसी, मुलेठी, कंदकरी, तालिसपत्रा, सूंठी, वासा, वासा फंदना, शुद्ध मधु, ये सिरप बेस है। और इसका आप इस्तेमाल, जिसको ज़्यादा ये खांसी का प्रॉब्लम हो रहा है, कफ का, तो आप दिन में 3 बार 10-10 ml इसका इस्तेमाल करेंगे, और उसका बेहतर रिजल्ट है। क्योंकि मेरे को प्रॉब्लम भी है तो मैं इसको ले रहा हूँ। मेरा जो क्रोनिक जैसा थोड़ा रहता है, तो इसलिए मैं इस प्रोडक्ट यूज़ कर रहा हूँ, और उसका रिजल्ट बेहतर आ रहा है। केवा कफ सिरप। और ये जो कंपनी का हमारा जो प्रोवाइड कर रहा है, केवा काइपो इंडस्ट्रीज, पंजाब लुधियाना का कंपनी है। और इसमें जैसे कि FDA सर्टिफाइड प्रोडक्ट है, कोसर सर्टिफाइड प्रोडक्ट है, ISO सर्टिफाइड तो है, उसके साथ हलाल सर्टिफाइड, और सबसे खास जो सर्टिफाइड मौजूद होना चाहिए, जो है आयुष मंत्रालय का भी सर्टिफाइड प्रोडक्ट है। बहुत अच्छा क्वांटिटी वाला, बहुत अच्छा क्वालिटी का प्रोडक्ट है केवा कफ सिरप, 120 रुपये में। और इस प्रोडक्ट को जो कोई भी ऑर्डर करना चाहता है, तो हमारा जो पदमपुर का ऑफिस है, केवा ऑफिस एंड वेलनेस सेंटर, आप गूगल पर टाइप कर देंगे तो डायरेक्ट उसका लोकेशन भी आ जाएगा। आप यहाँ आकर ले सकते हैं, या आप कॉल करेंगे तो आपको भी ये मिल जाएगा। और भी प्रोडक्ट की जानकारी के लिए आप लोग, मैं हमारे जी जो डिस्क्रिप्शन पर मेरा नंबर दे दिया है, इस पर आप व्हाट्सअप कर सकते हैं या मुझे कॉल कर सकते हैं। मेरा नंबर मैं बता रहा हूँ, 7609862107। और देख लीजिए हमारा जो स्टॉक है, हमारे पास जितने भी मौजूद है, आप सभी को थोड़ा दिखा रहा हूँ। जैसे कि ये देख लीजिए, सभी प्रोडक्ट के बहुत सारे वैरायटी ऑफ प्रोडक्ट है। आज का हमारा कफ सिरप के ऊपर था, तो आप सभी को थोड़ा बता दिया। और भी प्रोडक्ट के बारे में जानकारी के लिए आप लोग मुझे कांटेक्ट कीजिए, व्हाट्सएप पर मैसेज कीजिए।
मैं आप सभी को बता दूंगा। आपका कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप यहाँ पर आके हमारा एक जो क्यूएमआर मशीन है, क्वांटम मैग्नेटिक रिसोर्स एनालाइजर, उसी के थ्रू आप अपना जो बॉडी का है, जो बॉडी का हमारा 39वां फंक्शन रहता है, उसी का टेस्ट भी यहाँ पर होता है। आप एवरीडे कभी भी आप आकर यहाँ पर अपना बॉडी का चेकिंग भी कर सकते हैं, जो कि ये वेलनेस के थ्रू होता है। कोई भी आपका ना कि ब्लड टेस्ट होगा, यूरिन टेस्ट होगा, ऐसा नहीं। ये जो हमारा टेस्टिंग होता है AMW के थ्रू होता है, यानी कि जो एनालाइजर का टेस्टिंग होता है, उसमें आपको जैसे कि हार्ट, किडनी, लीवर्स, हमारा बॉडी का टोटल फंक्शन का रिपोर्ट आपको मिल जाएगा कि कौन सा फंक्शन कितना काम कर रहा है और उसका स्थिति अभी क्या है और उसका क्या प्रॉब्लम होने वाला है। आप उसी के बारे में जानकारी ले सकते हैं। आप यहाँ पर आके, हमारा ऑफिस में आके आप अपना बॉडी चेकअप करवा लीजिए, क्योंकि WHO भी बोल रहा है कि आप एवरी 6 मंथ अपना बॉडी का चेकअप करवा लेना चाहिए, क्योंकि प्रॉब्लम अभी सभी को हो रहा है। तो प्रॉब्लम क्या था और किस लिए ये प्रॉब्लम हो रहा है, इसी के बारे में आपको जानने के लिए एवरी 6 मंथ अपना बॉडी चेकअप करवा लेना चाहिए, क्योंकि इसीलिए इसको चेक करने से आपका जो प्रॉब्लम है, आप जो प्रॉब्लम है उसका गंभीर रूप नहीं लेगा और आसानी से आपका जो प्रॉब्लम है उसको आप पकड़ के उसका ट्रीटमेंट कर सकते हैं। हम लोग समझते हैं कि स्वस्थ हैं, लेकिन ऊपर तो दिखता है स्वस्थ, लेकिन अंदर कुछ क्या हो रहा है, उसी के बारे में जानने के लिए अपना बॉडी चेकअप करवा लीजिए यहाँ पर आके। ठीक है दोस्तों, थैंक यू।